नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मुकेश है। आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण चर्चा पर बात करने वाले हैं। ब्लोअर में एब्नॉर्मल साउंड आने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं और उसके समाधान क्या हो सकते हैं। सबसे पहले हम कारणों पर बात करते हैं, फिर उसके बाद में समाधान के ऊपर बात करेंगे। एब्नॉर्मल साउंड आने के कारण क्या-क्या हो सकते हैं। नंबर 1, आवाज मोटर से आना। कई बार बोला जाता है कि ब्लोअर में आवाज आ रही है, लेकिन जब हमारा सर्विस इंजीनियर साइट पर विजिट करता है तो पता चलता है ब्लोअर जो है या एब्नॉर्मल साउंड जो आ रही है वो ब्लोअर में नहीं आ रही है, मोटर में आ रही है। तो कंप्लेंट करने से पहले अगर आप एक बार चेक कर लें कि ये ब्लोअर की साउंड है या मोटर की साउंड है, तो उससे हम लोग अपना टाइम बचा सकते हैं। सेकंड रीजन हो सकता है बेल्ट गार्ड ठीक से फिट न होना, वाइब्रेट करना। कई बार देखा जाता है जब हम लोग मोटर को फिट करते हैं तो हम बेल्ट गार्ड को रिमूव करते हैं, उसके बाद में वापस टाइट करते हैं। मोटर की फिटिंग के बाद में नीचे जो बोल्टिंग होती है वो प्रॉपर टाइट नहीं होती है, लूज रह जाती है, जिसकी वजह से वाइब्रेशन आती है और फिर कंप्लेंट आती है कि ब्लोअर में एब्नॉर्मल साउंड आ रही है, वाइब्रेशन की नॉइस या वाइब्रेशन आ रही है। तो ये भी एक कारण होता है। बेस फ्रेम का एंकर बोल्ट से सही तरीके से फिट न होना भी एक कारण बनता है, तो प्रॉपर चेक कर लेना चाहिए। गियर बिना लुब्रिकेशन के चलने से गियर साउंड आना, एक बार लुब्रिकेशन नहीं मिलता है और गियर्स में से एब्नॉर्मल साउंड आती है, वो धीरे धीरे करके हीट होके बिल्कुल ब्लू हो जाते हैं, ब्लैक हो जाते हैं। ये भी हमने काफी बार देखा है। रोटर का गियर से टाइमिंग आउट होना और वो रबिंग करना, तो ये भी एक रीजन होता है कि कई बार हाई बैक प्रेशर की वजह से, जो भी रीजन रहा हो हाई बैक प्रेशर का, तो रोटर्स की जो टाइमिंग होती है, गियर्स में जो टाइमिंग होती है, गियर्स की टाइमिंग डिस्टर्ब हो जाती है, जिसकी वजह से रोटर्स आपस में रबिंग करना स्टार्ट कर देते हैं और बहुत मेजर डैमेज भी हो जाता है। तो जैसे एब्नॉर्मल साउंड आती है तो ये भी एक रीजन होता है और बंद कर देना चाहिए हमारे ब्लोअर को। नेक्स्ट रीजन होता है एयर फिल्टर पर पॉलीथीन लिपटे रहना। जब हम यहाँ से डिस्पैच करते हैं ब्लोअर को तो उसके ऊपर एक पॉलीथीन लगाते हैं ताकि रास्ते में उस पे डस्ट या किसी तरीके से कोई मॉइस्चर ना चला जाए, तो पॉलीथीन उतार देनी चाहिए, तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। बेरिंग टूटे होना या लुब्रिकेशन के बगैर चल जाना, ये भी एक प्रॉब्लम आती है, तो हमें चेक कर लेना चाहिए बेरिंग्स प्रॉपर लुब्रिकेशन हो रही है, गियर्स में लुब्रिकेशन हो रही है, ये भी एक रीजन हो जाता है। आइए दोस्तों बात करते हैं सॉल्यूशंस की, समाधान की। सभी पार्ट्स इंस्पेक्ट करें और टाइट करें। बेल्ट कवर, पुली, माउंटिंग बोल्ट्स, ये सारे चेक कर लेने चाहिए, यहीं से भी हमारा सॉल्यूशन कई बार मिल जाता है। शाफ्ट अलाइनमेंट जांचें और जरूरत पड़ने पर सही करें। जो शाफ्ट का अलाइनमेंट है वो हमें चेक कर लेना चाहिए प्रॉपर है या नहीं, उसकी वजह से भी एब्नॉर्मल साउंड आती है। बेल्ट ड्रिवन मॉडल में बेल्ट टेंशन सही तरीके से है या नहीं है, तो जो बेल्ट ड्रिवन मॉडल्स हैं उसमें बेल्ट टेंशन को प्रॉपर चेक कर लेना चाहिए, ना तो वो बहुत ज्यादा लूज हो ना बहुत ज्यादा टाइट हो। नेक्स्ट हो सकता है ऑयल लेवल सही है या नहीं और सही प्रकार का ऑयल यूज कर रहे हैं या नहीं। हमारे हर साइलेंसर पर बेल्ट गार्ड पर ऑयल का और ग्रीस का यानी कि लुब्रिकेशन के ग्रेड्स को मेंशन किया जाता है, वो सही यूज कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो हमारे को क्रॉस चेक कर लेना चाहिए। कई बार गलत लुब्रिकेशन यूज करने से भी एब्नॉर्मल साउंड बढ़ जाती है, आ जाती है। पाइप ब्लॉकेज या वॉल क्लोज होने की वजह से भी, जब कई बार क्या होता है पीछे पाइप में ब्लॉकेज है, जो एयर फ्लो था वो स्मूथ होना चाहिए था वो नहीं है, वॉल क्लोज कर देते हैं। एयर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए कई बार टैंक 1, टैंक 2, टैंक 3 में ना एयर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए वॉल को क्लोज कर देते हैं, जिसकी वजह से बैक प्रेशर क्रिएट होता है। बैक प्रेशर की वजह से एब्नॉर्मल साउंड भी आ जाती है, ओवर प्रेशराइज हो जाता है या हाई प्रेशर क्रिएट हो जाता है, जिसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। तो वो सॉल्यूशन एक किया जा सकता है चेक करके। मोटर की जांच करें, बेरिंग्स टूटे हों तो उसको बदलवा लें, अगर वो बर्न हो चुकी हैं तो उसको ठीक कर लें और फिर दोबारा लगा के देखें, तो यहाँ से भी हमारे को सॉल्यूशन मिल जाता है। अगर हम इसका निष्कर्ष निकालें, समय समय पर जांच करें या मेंटेनेंस हम टाइम पे करते रहें, असामान्य आवाज से बचा जा सकता है, जो एब्नॉर्मल साउंड है उससे बचा जा सकता है। मशीन की लाइफ को बढ़ाया जा सकता है, परफॉर्मेंस को और बेहतर किया जा सकता है। फिर भी अगर आपको कहीं पे कोई चैलेंज आ रहा है तो हमारी हेल्पलाइन नंबर है 7027029009। आप मेरी टीम को कभी भी आप कॉल कर सकते हैं, मेरी टीम हमेशा आपके लिए अवेलेबल है। हर तरीके की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। थैंक यू सो मच।